आप अपने गोल्डन रिट्रीवर को कितना अच्छे से जानते हैं? बहुत अच्छे से। क्या ये राइट वाला आपका है? हाँ, नहीं। चलो देखते हैं। आपके सामने है 15 गोल्डन रिट्रीवर्स। अगर आपने गेस किया कि कौन सा वाला आपका है तो मैं आपको 10,000 दूंगा। ठीक है। गो। वाह। इनमें से कौन सा वाला आपका है? ओह माय गॉश, ये तो बहुत ज्यादा है। सारे एक जैसे दिख रहे हैं। अब कहाँ है वो एली, छोटे दांतों कौन वाली सा एली? गोल्डन एली, रिट्रीवर? एली। 5 सेकंड। पता नहीं, पता नहीं। 8? नहीं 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 नहीं, 9। वो है मेरी एली, 9। आपको कैसे पता? एली वेव। ये एली हाँ, मिल आपने गई। ढूंढ लिया। तुम $10,000 जीत गई एली। क्या बात है।